अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप लोग? इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। ये हमारे बड़े भाई तौफीक भाई हैं और अपने पर्सनल काम के लिए कंपनी के लिए के कंपनी की है, उसके लिए इनको फ़ोन चाहिए था। उन्होंने पसंद किया है सैमसंग का A56। बेसिकली इनको कैमरे का ज़्यादा काम है और इसका कैमरा बहुत ज़बरदस्त है। तो तौफीक भाई, ये फ़ोन आपको पसंद है, प्राइस वही अच्छी है जी जी। तो इसको ओपन करें। ओके। चलें अभी इसको ओपन कर देते हैं। और भाई को गिफ्ट में कवर और गिलास है, देख सकते हैं। ये A56 बहुत ही ज़बरदस्त मॉडल है। तो और लोगों से क्या कहना चाहिए तौफीक भाई? वो लोगों से ही कहना चाहिए मोबाइल अच्छा है, आपका शॉप अच्छा है, आके इधर ही लो। तो जिस किसी भी भाई को जो भी फ़ोन चाहिए विजिट करें स्मार्टफोन मुजर्रा शाहजहाँ। जो भाई विजिट नहीं कर सकते, प्रोफाइल में नंबर हमारा मेंशन है।